बच्चे को बार बार सर्दी खांसी जुकाम होता है तो आपको ये 3 ड्राई फ्रूट्स जरूर देने चाहिए। पहला है बादाम, दूसरा अखरोट और तीसरा खजूर। इनको खिलाने से बच्चे तक जिंक, विटामिन ए और बहुत सारे एंटीऑक्सीडेंट बच्चे के शरीर में पहुंचते हैं, इम्यूनिटी को बढ़ाते हैं, बार बार होने वाली सर्दी खांसी जुकाम को रोकते हैं और इन्फेक्शन से बचाते हैं। तो सर्दी के मौसम में ये 3 ड्राई फ्रूट्स बच्चे को जरूर दीजिए। अब आप बात करेंगे कि अगर 1 साल के अंदर का बेबी है तो आप 9 महीने से स्टार्ट कर सकते हैं। बच्चे को पीस करके पाउडर फॉर्म में पेस्ट बना करके बच्चे को जरूर दें। बच्चा सर्दी खांसी जुकाम से महफूज रहता है और उसके अंदर गर्माहट बनी रहती है। तो 3 ड्राई फ्रूट्स को जरूर दें।